एक प्यारा हरा कबूतर हर दिन रेलवे की पुरानी पटरी पर चलता है। एक दिन उसे ख्याल आता, क्यों ना यहाँ एक आम का पेड़ लगाया जाए। कबूतर धीरे धीरे मिट्टी में आम का बीज बोता है और रोज उसे पानी देता है। कुछ दिनों में आम का पौधा धीरे धीरे बढ़ने लगता है। फिर पेड़ में छोटे छोटे आम आने लगते हैं। कबूतर बड़े खुशी से आम तोड़कर खाने लगता है। लेकिन तभी अचानक एक ट्रेन आ जाती है। कबूतर ट्रेन को रोकने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन आम के पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ टूटकर बिखर जाता है। समय बाद उसी जगह से फिर से एक छोटा आम का पौधा उगने लगता है। लेकिन कबूतर उदास होकर रोने लगता है, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।